तो मैंने यहाँ पर गियर की मार्किंग की है। इन सभी गियर को मैंने खुद ही बनाकर तैयार किया। आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो। और जो स्लेब की जो रोड होती है उसी से मैंने बनाकर तैयार, टोटल जो घर में बड़ा कचरा होता है उसी से इनको बनाकर तैयार किया। ये गियर अगर मार्केट से लाते हो तो आपको पैसा वगैरह देना पड़ता है, लेकिन इनको फ्री में आप बनाकर तैयार कर सकते हो। और ये लोहे के बने हैं तो इतनी आसानी से टूटेगी नहीं। और आप इनको बनाकर किसी प्रोडक्ट में कहीं भी यूज़ कर सकते हो। और इनको बनाने को ज़्यादा हेवी टूल की जरूरत नहीं पड़ेगी। नॉर्मल जो टूल होते हैं उन्हीं से आप बनाकर तैयार कर सकते हो। तो वीडियो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो और इनको बनाकर यूज़ कर सकते हो।